हाय दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज मेरे पास ये यूनिवर्सल होम थिएटर ठीक होना है और इसमें स्पीकर तो चारों बज रहे हैं जो इसके पीछे दिए हुए हैं, मतलब जिसमें 4 स्पीकर के दिए हुए हैं। तो इसकी जो है बेस लगी हुई है, इसमें बेस में आवाज़ नहीं आ रही है, मतलब बेस बज नहीं रही। तो मैं देखिए इसको कैसे रिपेयर करूँगा। तो सबसे पहले मैं आपको चला कर दिखा देता हूँ। तो मैं सीरीज बोर्ड में इसके तार लगा दिए हैं और मैं इसको पीछे से ऑन कर देते हैं कि सीरीज बोर्ड में भी कोई शॉर्टिंग नहीं आ रही और ये ऑन भी हो रहा है। देखिए ऑन भी हो गया। और मैं इसको अपने लैपटॉप से एक बार डिवाइस से कनेक्ट कर दूंगा। शायद एक कनेक्ट है, देखिए ब्लूटूथ कनेक्ट हो चुका है ये। तो मैं इसके स्पीकर के वायर लगा दूंगा। देखिए जैसे इसमें आउटपुट जो दिए हैं ऊपर की 4 पिन है, इनपुट जो दिए हैं नीचे की 2 पिन है। तो देखिए मैं लगा रहा हूँ इसमें। तो अभी मैं इसको एक बार प्ले करके देख लेता हूँ। वैसे प्ले नहीं हो रहा शायद, अभी शायद ये मुझे लगता है कनेक्ट नहीं हुआ। तो इसमें अभी वैसे स्पीकर भी नहीं बज रहा। देखिए बज रहा है स्पीकर, इसकी पिन भी लूज़ है शायद। देखिए ये तो सही बज रहा है स्पीकर। मैं और दूसरी चलने वाला ये भी चल रहा है, ये भी चल रहा है, थोड़ा हिलाने पे चल रहा है। तो ये तो स्पीकर तो 4 में चल रहे हैं। इसकी जो बेस यहाँ से आती है ना, ये बेस आ रही। देखिए मैं इसका बेस का तार को दिखाता हूँ। मैं इसका कोई बेस का इसमें साउंड आ रहा, तो मैं बंद कर देता हूँ। देखिए बेस भी फुल है, ऐसा नहीं है बेस कम है। मैंने बेस ही फुल कर रखी है, ये ट्रेबल का है। मैं आवाज़ ही फुल कर देता हूँ। देखिए इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। तो मैं आपको इसको सबसे पहले बंद कर दूं। तो इसमें देखिए कोई शॉर्टिंग होती आईसी में तो यहाँ पे आ जाता हमारे सीरीज बोर्ड में बल्ब जब ब्लिंक हो जाता। तो मैंने इसको हटा दिया और मैं इसको एक बार पीछे से खोल लूँगा और मैं इसको एक बार यहाँ से रख देता हूँ। तो देखिए ये लोकल ही है, यूनिवर्सल है, कोई कंपनी का नहीं है, पर 4.1 है, 4.1 है। तो मैं इसको एक बार थोड़ा आगे कर देता हूँ। तो मैं इसे इस तरह से कर लेता हूँ, इसमें थोड़ा वजन है। तो मैं इसको एक बार खोल लूँगा। इसमें कुछ ही पेज लगे हैं, कस्टमर खोल के लाया था, उसमें इंजीनियर बना होगा खुद ही। तो मैं यहाँ से पेज सारे इसके खोल लूँगा। अगर देखिए आपको भी ठीक करना है तो वीडियो को स्किप ना करें। अगर आपको ठीक नहीं करना बेस से मतलब, तो एक बार मैं सारी चीज़ क्लियर करके चलूँगा। इसमें ये नहीं है कि मैंने ये छोड़ दिया वो छोड़ दिया, ऐसा कुछ नहीं है। मैं सारी चीज़ क्लियर कर चलूँगा, तभी बेस को देखूँगा क्या प्रॉब्लम है बेस में या वॉल्यूम में या फिर आईसी में या फिर सप्लाई में क्या प्रॉब्लम है। तो मैं इसको ओपन कर ले हूँ अभी। देखिए मैं पेज तो निकाल लिया। अब हम इस तरह से लीड पकड़ के नहीं खींचेंगे। तो मैं बता दूं आपको, एक बारीक सी चिमटी ले लो आप, इस तरह की मुड़ी हुई सी, उसको यहाँ से दो, उसको यहाँ से दे के और थोड़ा ऐसे हल्का सा झटका मारना होगा और ऐसे यहाँ से ऐसे, तो ये खुल जाएगा। कभी आप ऐसी गलती करो तो इससे हमारा प्रॉब्लम हो जाएगी। तो देखिए 4.1 है, इसमें ज़रूर 4 आईसी लगी होंगी। तो आप देख सकते हैं उसमें 4 आईसी लगी हुई हैं, 4 आईसी कस रही हैं उसमें। और तो हमारी 2 तो हमारे देखिए ये जो जा रही हैं ये आउटपुट के लिए जा रही हैं। तो आउटपुट के लिए मैं बता दूं इसमें क्या सिस्टम दिया हुआ है। आउटपुट यहाँ कंडेंसर लगा है इस वाले में, एक में, और ऊपर एक कंडेंसर लगा, बीच वाला ग्राउंड है। तो ग्राउंड सारे में जा रहा है यहाँ से, ये रहा देख लीजिए। तो ये इसमें इस आईसी का ये जा रहा, ये फर्स्ट आईसी जो है एक स्पीकर की है। तो दूसरी देख लें हम एक बार, यहाँ से भी जंपर लग रहा है नीचे से यहाँ से यहाँ तक। तो ये दूसरी का जा रहा है, ये कौन पे जा रहा है, ये इसका, मतलब ये जो फर्स्ट आईसी और ये सेकंड आईसी है हमारे लेफ़्ट स्पीकर की, राइट स्पीकर की, 2 की हैं।
और जो इसमें दो लगी हैं बेस की बनी है, इसमें सीरीज़ 1 के बेस बजाई गई है। इसमें देखिए बेस थोड़ी बड़ी लगाई गई है, 6 से इसमें 8 इंची का बेस है। इसमें 8 इंची का बेस है। तो सबसे पहले हम बेस को ही चेक करेंगे, या पहले हम वोल्टेज चेक कर लेंगे इसकी। मैं एक बार इसको रख देता हूँ। देखिए अगर आपके पास कोई बेस का फॉल्ट आता है तो सबसे पहले हम उसकी वोल्टेज ही चेक करेंगे। तो मैं इसको सबसे पहले ऑन कर दूंगा। तो मैं इसको ऑन कर दिया है, उसमें ऑन हो गया है ये। तो मैं इसको 200 वोल्ट पे सेट करूँगा क्योंकि इसमें वोल्टेज ज़्यादा होगी, इस बात का आप ध्यान रखना। इसमें वोल्टेज थोड़ा ज़्यादा होगा। तो मैं इसको यहाँ पे रोक देता हूँ मल्टीमीटर को। तो एक मेरा इसमें ग्राउंड है, जो हमारे ट्रांसफार्मर के 3 वायर आई होती हैं उसमें ग्राउंड होता है। तो मेरे ट्रांसफार्मर की 3 वायर आई हुई हैं, देखिए एक ब्लू, एक रेड, वो मतलब येलो, और एक ब्लू। तो बिचवाली पे हम रख के, तो बिचवाली हमारी कहाँ जा रही है, बिचवाली हमारी, चलो हम बिचवाली यहाँ से ही रख लेते हैं। तो हमारी जो साउंड आईसी है ये वाली है, जो हमारी 2 वैसे इसमें 4 लगी हुई हैं, देख लिए। ये एक तो ये सेक्शन, एक ये सेक्शन, एक ये सेक्शन और एक सेक्शन। तो हम फर्स्ट पे चेक करेंगे, एक बार इस पर नहीं आएगा, दूसरी पे वोल्टेज आएगी 13 पॉइंट माइनस की आ रही है, उस पर प्लस की आ रही है। तो इस पर भी ठीक आ रही है, तो हमारी चालू है। इस पर भी सही आ रहा है, इस पर भी सही आ रही है। तो ये तो हमारी चालू ही है 4 स्पीकर। तो हमें बेस की चेक करनी है, बेस की हमारी ये है, तो इस पर वो चेक करेंगे। देखिए तो इस पर माइनस की आएगी, तो इस पर नेक्स्ट पे प्लस की आएगी। एक बार सही से लगा देता हूँ, देखिए इस पर वोल्टेज सही आ रही है। एक बार दूसरी पे लगाते हैं, इस पर वोल्टेज सही आ रही है, उस पर प्लस की सही वोल्ट आ रही है। मतलब ये जो 5 पिन देख रहे हैं ये एक आईसी के, ये 5 पिन देख रहे हैं एक आईसी के, और ये 5 पिन एक आईसी के, इस 5 इस आईसी के। तो 2 तो लेफ्ट स्पीकर की, 2 ये हमारी बेस की सीरीज़ बना के बेस दे रखी है। तो हमारी आईसी भी यहाँ पे ठीक है। अगर आईसी हमारी शॉर्टिंग होती और वोल्टेज भी नहीं आया तो हविंग होती इसमें, या फिर हमारी उसमें क्या नाम है सीरीज़ बोर्ड में वो दिखाती। तो यहाँ तक हमारा क्लियरली है। अगर मैं यहाँ पे देखिए इस तरह से ऐसे कर रहा हूँ तो हमारी बेस में तब भी कोई आवाज़ नहीं आई। और बाई चांस हमारा वॉल्यूम ख़राब होता है ना, वो इसमें आगे जो वॉल्यूम दिए हैं जिससे बढ़ाने घटाने का, तो हमें यहाँ से मैंने ऐसे कर रखता ना इस पर, वो बेस वाले आईसी पे, तो हमारी बेस भूँ भूँ करती बहुत है, इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा। तो हमारा आईसी भी चेक हो गई, वोल्टेज भी चेक हो गई, करंट भी चेक हो गए, और हमारा वॉल्यूम भी चेक हो गए। तो ये 3 चीज़ तो क्लियर हो गई इसकी। तो लास्ट हमारी बेस ही बच गई। तो इसको मैं यहाँ से जैसे मैंने खोला था इसको ऐसे ही बंद कर दूँगा। मेरा इसका काम कंप्लीट हो गया। वॉल्यूम भी ठीक है, बेस भी ठीक, मतलब वॉल्यूम भी ठीक है इसके, और वोल्टेज भी सही आ रही है, और आईसी भी ठीक है। तो लास्ट में हमारी बेस बची। तो मैं इसके पेच लगाऊंगा नहीं, बस वैसे ही हल्के हल्के से लगा के छोड़ दूंगा। तो मैं इसको इस तरह से देखिए, तो मैं इसको बंद कर लूँगा एक बार। इसके बेस के इसमें 4 पेच लगे हैं, खोल लूँगा। तो देखिए एक ये लगा हुआ, एक ये और एक ये। तो इन्हें चारों पेज को खोल रहा हूँ। क्योंकि हमने इसकी सारी चीज़ क्लियर कर ली है। क्लियर करने के बाद हम लास्ट में हमारी बेस बची है, तो इसको हमने बेस को ओपन कर लिया। देखिए बेस का कोई इस तरह से कोई एक वायर भी हटा हुआ है, वैसे इसका एक वायर भी हटा हुआ है। तो पहले हम इसको दूसरा वायर हटा के एक बार इसकी भी कंटिन्यूटी चेक कर लेंगे।
तो देखिए इस पर किसी ने ग्लू गन घेर रखा है जिससे कि वाइब्रेशन की वजह से वो वायर ना टूटे। चलो इसको काट लेंगे। तो इस पे जो ग्लू गन लगा हुआ है इसको एक बार सोल्डिंग इसकी दिखा लेंगे। तो इस बार इसको बेस को एक बार मल्टीमीटर से कंटिन्यूटी मोड पे सेट करके चेक कर लेंगे कि बेस ठीक है या फिर ख़राब हो गई। तो मैंने इस पर लगाया, देखिए ये 16, 17, 18 ओम आ रहे हैं। इसका मतलब हमारी बेस एक बार को ठीक हो सकती है। अगर ऐसे पता नहीं लगेगा वैसे एक बार 18 ओम आए तो इसको मीटर को ऑफ कर देंगे। एक बार को हम 12 वोल्ट का अडेप्टर लेंगे। तो मेरे पास देखिए 12 वोल्ट का अडेप्टर रखा हुआ है। तो मैं इसमें एक बार इसके वायर लगा के देखूँगा। जैसे मैंने स्पीकर टेस्टिंग में आपको बताया था कि प्लस माइनस कैसे चेक करें, एक बार इसका भी मैं ऐसे ही चेक कर लूँगा। तो एक बार तो मैं इसके वायर ले लिए हैं। एक बार मैं इसको इस पर टच करके देख लूँगा दोनों तरफ। अगर ये है कुछ बीप साउंड देता है तो ठीक है, वरना इस बेस चेंज करेंगे। तो देखिए बीप साउंड तो दे रहा है हल्का हल्का, पर लेकिन इसने एक बार ही दिया, उसके बाद नहीं दिया। तो इसको होम थिएटर को तो हम एक तरफ रख देंगे, हमारे इसमें बेस में फॉल्ट है। तो मैं एक बार वीडियो प्यूज करता हूँ इसको। तो मैं बेस ले आया हूँ। तो मैं यहाँ पे इसको बेस का स्पीकर ले आया हूँ। तो मैं इसको एक बार वायर आपको लगा के दिखा देता हूँ। देखिए एक बार दे रहा है साउंड सा। इसमें जो प्रॉब्लम आ रही है ना कभी कभार, देखिए वायर लगाने के बाद भी है ऐसे चल रहा है। लेकिन मैं इसकी एक बार तब भी इसकी वायरिंग चेंज कर दूँगा। तो एक बार हम इसके कैप तार लेंगे। कैप तारने के बाद वायरिंग की दोबारा से सोल्डिंग कर देंगे या वायरिंग बदल देंगे। तो इसकी कैप तारने के लिए मुझे एक ब्लेड चाहिएगा। इसमें कैप जो लगी है बहुत हार्ड वाली कैप लगी है। देखिए जो ऐसा फॉल्ट आता है ना, ये तभी आता है जब ये काफ़ी टाइम तक बजता रहता है तो इसकी वायरिंग लूज़ होने लगती है। तो मैं इसकी वायरिंग ही बदल दूंगा। वैसे तो ये स्पीकर से दिखा रहा है साउंड, और ये बाद में प्रॉब्लम करेगा, इसलिए मैं नहीं चाहता मेरा नाम ख़राब हो और मेरा कस्टमर टूट जाए मुझसे। तो मैं इसकी वायरिंग चेंज कर दूंगा। तो वायरिंग चेंज करने के लिए मैंने बताया था, वायरिंग चेंज क्या स्पीकर रिपेयर वाले में बताया था। अभी मैंने 2 दिन पहले एक वीडियो डाला था कि 3 इंची का स्पीकर टूटर कैसे ठीक करें। उसमें भी और इसमें भी सेम यही फॉल्ट है। ये कभी कभी बज रहा है और कभी कभी नहीं बज रहा है। उसमें देखिए 2 तार बारीक बारीक आ गए हैं। हमारा थोड़ा मैं करीब से दिखा दूं। देखिए इसमें एक तार ये दिख रहा, ये एक तार ये दिख रहा। तो हमारी कोयल के तार आए हुए हैं ये। तो मैं नीचे से वाले जो वायर हैं इनको खींच लूँगा एक बार ऐसे। तो मैं इनको नहीं लगाऊंगा, ये वायर जो है मेरी नहीं लगाऊंगा मैं इनको, क्योंकि ये जो वायर ज़्यादा टाइम तक ये ख़राब हो जाती हैं और डिफ्यूज़ हो जाती हैं। इसी के कारण
तो मैं आपको स्पीकर वायर दिखा देता हूँ। देखिए ये इस तरह की ये स्पीकर वायर होती है। तो मैं इसको इसमें न्यू चेंज करूँगा। तो मैं इसको एक बार पीछे से ले आऊँगा। पीछे से लाने के बाद मैं ऐसे इसको इस तरह से इसकी वायर निकाल दी है, और ऐसे ही फिर दूसरे नंबर की भी निकाल दूँगा। तो मैं इसकी ग्लू सफा कर दूँगा एक बार। इस पर ग्लू भी लगाई हुई है, इसने सही लगा रखी है, इसने जिसने लगा रखी है। अच्छा देखिए, मैं ये काम दुकान में ही करता हूँ, मेरे कोई घर वर की वो नहीं है, दुकान में ही करता हूँ मैं आपको कुछ सिखाने के लिए। तो मैं एक बार इसकी अच्छे से एक बारीक सा पेचकस लेके झटकूँगा नहीं, क्योंकि मेरा कैमरा रखा फिर वो हिल जाएगा। ऐसे इसकी होल कर लेंगे। तो इसमें होल हो गए, तो आप देख लीजिए मैंने सफ़ा कर लिए हैं। तो इस तरह से यहाँ से 2 वायर हम ऐसे ही लगा देंगे। मैं आपको चला के दिखाऊंगा, ऐसा नहीं है चला के नहीं दिखाऊंगा, क्योंकि कोई भी बूफर आए आपके पास, होम थिएटर आए, जब तक उसकी सारी चीज़ क्लियर नहीं होंगी आपका फॉल्ट नहीं निकलेगा। तो सबसे पहले कुछ भी बेस की प्रॉब्लम हो तो सबसे पहले सप्लाई चेक करेंगे, सप्लाई के बाद आईसी चेक करेंगे, आईसी के बाद टोन चेक करेंगे, जो उसके आगे टोन लगे हैं। टोन चेक करने का मैंने तुम्हें तरीका बता दिया है। तो क्लियरली ऐसे ही तो इसकी यहाँ पे जैसे मैंने निकाल लिया, तो इसकी लास्ट में आके सोल्डिंग कर देंगे। ठीक है, सोल्डिंग अच्छे से करनी है, क्योंकि ये बेस है, अगर कोई टूटर वगैरह होता तो चले जाता। तो इसको हल्का सा पहले सूखने देना है। तो इसके वायर लंबा भी रहने नहीं देना और छोटा भी नहीं, इतना रहने देना है जो ये फुल बीट पे खड़े ना। तो मैं जैसे देखिए इतना छोड़ रखा है, पत्ते में नहीं रहना चाहिए और स्पाइडर में नहीं, तो इतना छोड़ देंगे और यहाँ से इसको वायर कटर से कट कर देंगे इस तरह से। और यहाँ पे लाके जो हमारी बारीक वाली वायर आई थी कोयल से, इस पे से लाके इसको इस तरह से मोड़ देंगे, और यहीं पर हम इसकी लास्ट सोल्डिंग और कर देंगे, जो कोयल की लास्ट सोल्डिंग है। तो इसी तरह से दूसरी वाली वायरिंग भी ऐसी करेंगे। दूसरी लास्ट जो हमारी दूसरे टर्मिनल की है प्लस वाले की, उसकी वायरिंग भी ऐसे ही करेंगे। यहाँ पे मैं ऐसे ले आया हूँ, इसको होल में निकाल के और इसके यहाँ से सोल्डिंग कर देंगे। ठीक है, हो गया। और इसको भी इतना ही काटेंगे, इसके बराबर ही काटना है, ये बड़ा छोटा नहीं रखना है, इस बात का खास ध्यान रखना है। तो मैंने इसको बिल्कुल साइज बिल्कुल सेट है, और इसको यहाँ मैंने काट दिया है, रख दिया है। तो मैं अभी इसको बिल्कुल आपके सामने चला के भी दिखाऊंगा, ऐसा नहीं आपको चला के नहीं दिखाऊंगा। तो देखिए मेरा सोल्डिंग हो गई। तो इस पर मैंने सोल्डिंग तो कर दी, तो ये हमें एक बार चिपकाने होंगे। तो इससे पहले मैंने सोल्डिंग कर दिया, एक बार मैं स्पीकर को ट्राई करके देख लेता हूँ। तो देखिए स्पीकर चल गया, फुल बीप साउंड अब आ रहा है इसमें। देखिए अब देखिए मैं राइट पे राइट लगाऊंगा, देखिए ऊपर की तरफ आएगा। तो मेरा स्पीकर बिल्कुल क्लियरली चल गया। तो अगर आपके पास एयरलाइट हो तो एयरलाइट गेर सकते हैं, अगर आपके पास बॉन फिक्स हो तो बॉन फिक्स गेर सकते हैं। तो मेरे पास यहाँ पे अभी ग्लू है, तो मैं ग्लू को थोड़ा हल्का गर्म करके गेर दूँगा, क्योंकि ग्लू को गर्म होने में टाइम लगता है। तो मैं थोड़ा सा माचिस से इसको इस तरह से खंगाऊँगा और इस पर गेर दूँगा, क्योंकि देखिए ग्लू को गर्म होने में 4 से 5 मिनट लगेगी। मैं ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं करना चाहता, जिससे कि स्किप करें आप। तो इसलिए मैं इसको ग्लू को यहाँ पे एक बार और कर दूँगा इसको।
अब की बार में इसको इस पर घेर देंगे। तो मैं इसको दोनों टर्मिनल पे घेर दूंगा अच्छे से, जिससे कि हमारे टर्मिनल बेस के, जब इसमें बेस आएगी तो ये उखड़ के दोबारा वापस ना आए, दोबारा से यह प्रॉब्लम ना आए। तो ये जल्दी सूख जाती है। तो मैं इसको नहीं रख दिया। तो मैं इसको सीधा कुछ नहीं करूँगा, अब अपने होम थिएटर जो था वो उसमें से ऐसे ही लगा दूंगा। कैप हम लास्ट में लगाएंगे, क्योंकि ये सूखने के बाद तो मैं सारी चीज़ एक तरफ कर दूंगा। और होम थिएटर को देखिए यहाँ पे ले आता हूँ आपके सामने। तो ये होम थिएटर की वायर थी अंदर दो, देखिए ये इस तरह की। इस तरह की वायर थी। तो ये वायर आई है, इसको एक बार छील लेंगे पहले। तो जो इसमें पॉजिटिव थी वो वाइट वाली है, और जो इसमें ब्लू है ये नेगेटिव है। इसमें उल्टे सीधे का ज़रूर सिस्टम होता है। तो जैसे मैंने बताया था, तो उल्टे सीधे के लिए हम कैसे चेक करेंगे, जो मेरा पॉजिटिव है उसको टर्मिनल पे लगा के देखूँगा। तो मेरा अगर स्पीकर ऊपर आ रहा है पॉजिटिव लगाने पे जिधर भी, तो मेरा वही पॉजिटिव, तो मेरा पॉजिटिव ये वाला है। तो मैं इसमें सफ़ेद वाले में इसमें यही लगाऊंगा, क्योंकि अगर उल्टा लग गया तो बेस हमारी फटेगी। कारण हो जाता है कि मेरी बेस फट रही है, कारण क्या हुआ, और लेकिन सीधा सा कारण इसका यही है। तो मैं इसको इस पर लगा दिया हूँ। तो मैं लगा दिया पेच में, इसके बाद में कसूँगा। अब इसको सीधा आपको चला के दिखा दूँ, और मुझे भी नहीं पता है चलेगा नहीं चलेगा, बस मैं आपको एक बार सीधा चेक कर दूँ, क्योंकि मैंने वहाँ पे सारी चीज़ क्लियर कर ली थी। मैं लास्ट में बेस ही बची थी। तो मैं इसके तार लगा दूँगा। तो मैं इसके तार लगा दिए हैं। तो देखिए अब ये ऑन होने पे भी कुछ साउंड आ रहा है इसमें। तो मैं इसका एक बार ब्लूटूथ मोड पे देखूं, बाकी इसमें देखिए इसमें BT लिखा हुआ आ रहा है। मैं इसको एक बार अपने लैपटॉप से कनेक्ट कर देता हूँ। तो मैं इसको कनेक्ट कर दिया ब्लूटूथ से। तो ये ऑन भी हो गया। देखिए मैं इसको चेक कर लेता हूँ। देखिए बेस चल गई है पूरी तरह से। देखिए मैं इसको कुछ घेर के दिखाता हूँ। देखिए ये बेस पूरी तरह से चल रही है। अब मैं कोई गाना दूसरा प्ले करता हूँ इसमें। तो इसमें बेस देखिए आ रही है। तो मैं इसमें आपको एक बार स्पीकर भी इसका लगा के दिखा देता हूँ। मैं इसकी ट्रेवल आगे से बंद कर दूँ। तो इसमें बेस चल रही है। इसकी बेस चल रही है। तो ऐसे ही आप भी कोई से भी होम थिएटर की बेस क्लियर कर सकते हैं। कुछ भी उसमें बेस से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, उसकी बेस नहीं चल रही हो या कुछ भी प्रॉब्लम हो, तो मैं इसकी कैप लगा के इसको बंद कर लूँगा। वैसे मेरा क्लियर चालू हो गया। कैप लगाऊंगा, पेच लगाऊंगा और बंद करके कस्टमर को दे दूँगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। तो आप भी ऐसे ही होम थिएटर की कोई भी बेस हो उसको ठीक कर सकते हैं, जैसे मैंने आपके सामने की लाइव प्रूफ है, कोई फेक नहीं है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।